एज प्रॉमिस्ड हम आपको बताएंगे कि हिचकी को क्योर करने का बेस्ट तरीका क्या है। फर्स्ट, अगर आपके आसपास किसी को हिचकी आ रही है तो उन्हें जोर से डराओ। एक सडन एक्सपीरियंस उनकी हिचकी को रोक सकता है। सेकंड, एक चम्मच भर के चीनी खा लो। थर्ड, और अगर आपको मीठा नहीं पसंद तो एक स्पूनफुल ऑफ विनेगर पी लीजिए। फोर्थ, पीनट बटर, हॉट सॉस, हनी या पाउडर्ड चॉकलेट भी कुछ और खाने के ऑप्शंस हैं। फिफ्थ, अगर आपके आसपास कोई बैग है तो उसमें धीरे से सांस ले और छोड़े, या फिर ढेर सारा पानी पिए। तो इसीलिए इस वीडियो को सेव करें ताकि आगे जाके अगर आपको कभी हिचकी आए तो ये रेमेडीज आपके पास होंगी।